फ्रेंड्स, आई वेलकम यू टू अनदर एपिसोड ऑफ आदित्य कहते हैं, एंड दिस एपिसोड इज गोइंग टू बी अ वेरी स्पेशल वन. दिस एपिसोड इज अ इंटरव्यू, एंड टुडे वी आर गोइंग टू इंटरव्यू डॉक्टर राजेश शुक्ला, एंड ही इज अ सोशल वर्कर हु एंजॉयज टू हेल्प अदर. डॉक्टर राजेश वॉज बोर्न इन एन हम्बल फैमिली इन इंदौर एंड वॉज अ क्लब स्काउट एट द टेंडर एज ऑफ 7, देन अ बॉय स्काउट and a rover scout leader. Even now, he is an adult scout member of the International Scouts and Guides Fellowship. He is an MBA and also graduated from the prestigious Tata Institute of Social Sciences, Bombay, that is. He has worked in many senior positions in the Indian Air Force and the Bharat Petroleum. He has dedicated his life to help the physically challenged, street children and the destitute women. He supports neglected people and helps them to study and live an independent life with dignity, and is an active member of a team running called the Gyanam Ganga Trust. This team has been running since 1984, organizing various activities to help the physically challenged and underprivileged people in realizing their true potential and inspiring them to develop their own self-esteem and helping them to set high goals and accomplish the best. So, sir has also conducted many leadership and creativity like seminars to motivate people across the sectors across India. So let us welcome Dr. Rajesh in today's episode and learn from him as to how we can make a difference in others' life and understand the importance of it. Let's meet with Rajesh Shukla. Well, so hello my friends, I welcome you to my channel Aditya Kehte, and as I said, I have a new guest with me, and this is Dr. Rajesh Shukla. And as I said, he's a very big social worker, and he loves to help people. So let's begin our interview. So Dr. Rajesh, I have one question for you. Please tell me about your mission and your vision to bring positive impact in the world. Some details about your activity and story of your life so that children can get inspiration from you. Okay. First of all, thank you very much, Adit. I am happy that the youngest person is taking my interview. So it's a really very nice to actually, talk to it's you. My honor. Actually, it's my honor that I am able to take your interview. So, well. Yeah. Okay. It's a reciprocal joy. Yes. Okay, so first let me say a few things about my own life. I am in a way happy that I was born in a very educated family where my father was a matriculate of 1929, and he was an avid reader. And in our home, we had a very big library. Nothing else was there, but yes, not many books were there. And my elder brother and sister, they were doing their studies. And then I born to see all these books. And at one point of time, I also become fascinated to all the books. Though I was not knowing how to read. लेकिन मैं ऐसी एक्शन करता था कि जैसे मुझे सब मैं पढ़ रहा हूँ उसको, और मैं अपने मन से कुछ बातें करता था और कुछ सेंटेंस बनाया करता था. लेकिन मैंने इस किताबों के जो पिक्चर्स होते थे, जो उनके बारे में सुनता था, मेरे पिताजी मुझे बहुत कहानियाँ सुनाते थे, तो मुझे फिर इतना इंटरेस्ट आया कि मैंने बहुत जल्दी पढ़ना सीख लिया. अब पढ़ना भी सीख लिया और मेरी स्पीड भी काफ़ी फास्ट थी. घर में किताबें इतनी नहीं थी, इंग्लिश मुझे आती नहीं थी, ज़्यादातर पिताजी की किताबें इंग्लिश में थी, हिंदी में बहुत कम थी, बट फिर भी जो मुझे मिलता था मैं पढ़ता. और मेरे घर के लोगों को समझ में आ गया था कि अगर मेरे से कोई काम उनको करवाना है तो मुझे लालच ये देते थे कि गुड्डू, अगर तू ये काम करेगा तो तुझे किताब पढ़ने के लिए दे. तो मैं जरूर करता था और किताब मिलती थी, क्योंकि थोड़ी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी तो किताबें खरीदना मुश्किल होता था. हाँ, उस समय क्या हुआ कि हमारे यहाँ पे एक पान की दुकान थी,
और वो पनवाड़ी को भी शायद पढ़ने का बड़ा शौक था, तो वो क्या करता था कि उसके पान की दुकान के साथ उसने बहुत सारी पुरानी किताबें भी रखी हुई थी, और कोई भी आए और 25 पैसा, उस जमाने में चवन्नी बोलते थे, 1962-63 की बात है, चवन्नी में आप वो 24 घंटे की किताब ले सकते हैं। अब मैं किताब लेके आता था, लेकिन हार्डली आधे घंटे में किताब पढ़ लेता था, फिर दूसरी चवन्नी दो पढ़ने के लिए। तो मैंने फिर एक नई तरकीब सोची, मैं जब भी उसके पास जाता था तो मैं वहीं खड़े खड़े कम से कम 2-3 किताब पढ़ लेता था, क्योंकि मुझे मालूम था कि 4 लाइन ये है तो आगे आने वाली पैरा में क्या बोलने वाला है। मेरा विजुअलाइजेशन इतना पावरफुल हो गया था पढ़ पढ़ के। एनीवे, सो दैट वाज द वेरी इंटरेस्टिंग कि भाई कैसे हम पढ़ते थे, 25 नया पैसा दे के किताब पढ़ लेते थे। फिर उसके बाद मुझे स्काउट में आने का मौका मिल गया, मतलब थोड़ा सा शर्मीला था, इंट्रोवर्ट था, तो मेरी मदर और सिस्टर ने मुझे मोटिवेट किया कि भाई तुम स्काउट में जाओ। तो आई वॉज कब स्काउट, मतलब शेर बच्चा, 7 साल का बच्चे को वो शेर बच्चा बोलते थे, और मैं स्काउट में गया, और विद इन 6 मंथ इतना चेंज आया, बिकॉज लॉट ऑफ गुड एक्टिविटीज दे यूज टू कंडक्ट, काइंड ऑफ यू नो एक्सटेम्पोर स्पीच कॉम्पिटिशन, देन हाउ यू कैन क्रिएट समथिंग न्यू, हाउ यू कैन इमेजिन एंड टेल समथिंग अबाउट योर इमेजिनेशन, तो वो करके। एंड बियॉन्ड दैट सबसे बड़ी बात ये हुई कि उन्होंने मुझे एक ऐसा अच्छी बातें सिखा दी कि भाई आपको सेल्फलेस सर्विस लोगों के लिए करनी है, किसी के लिए कुछ अच्छा करना है और रोज करना है। ये जो मैंने स्कार्फ पहन रखा है, उस जमाने में रूल था कि इस स्कार्फ को मैंने ये इससे बांध रखा है, वॉबल बोलते हैं इसको, अगर मुझे स्कार्फ खोलना है तो इसको मेरे को ऐसे नीचे करके और पूरा नीचे तक करना पड़ेगा, तब ये खुलेगा। तो हमारे सर ने हमको कंडीशन दी थी, स्कार्फ को तुम जब तक नहीं खोलोगे जब तक तुम एक अच्छा काम नहीं करोगे। ठीक है भाई, अच्छा काम करना, अब किसी दिन अगर मैं अच्छा काम नहीं कर सकता था तो इसको मैं पूरा नहीं निकाल सकता था, इसको थोड़ा सा मैं लूज करके इसको ऐसे टांगता था, तब मुझे रात को नींद नहीं आती थी कि भाई मेरा स्कार्फ खुला नहीं है। तो दैट वॉज द स्पीड विच स्काउटिंग हैज टॉट मी। एंड फॉर्चुनेटली आई गॉट अनदर अपॉर्चुनिटी सिमिलर टू दिस। आई वॉज डूइंग माई इंजीनियरिंग, आई वॉज गुड इन स्टडीज, बट 6 मंथ आई वॉज इन one of the best college of Indore, GSITS. I was there for 6 months. But unfortunately, my father was not having financial strength to, you know, allow me to go for higher studies or engineering. Then I had to leave college. Mera bachpan ka sapna tha ki Air Force mein pilot banunga. Tab pilot ki to position nahi mili, lekin main ek airman ban gaya. And then I realized ki this is also another opportunity ki jo baatein maine scout mein sikhi thi, jo uniform maine thi, similar different type uniform but same discipline, same good routine, and we have to follow the timing and self dependent. आपको अपना सब कुछ करना है, घर का कोई नहीं आपके साथ, आपको everything you have to do up your own. Then I learned a lot, and but then I realized, and my sister and father you know motivated me कि after this your training of Air Force, please continue with your studies. So I thought yes, without higher education I will not be able to achieve much. So then during my spare time, after my duty hours, I have not done anything else, only study, study, study. And I did my BCom, then I did my master's in commerce, and that too with first division. That time I was in Hyderabad, I used to go to the Osmania University Library. Then I came to Delhi, Bharati Vidya Bhavan, I did my marketing management. Then I did correspondence course with Punjab University Patiala Materials Management, and I came to Bombay. I did Human Resource Management from one of the best institute in India, that is Tata Institute of Social Science. With this lot of educational and academic qualification, I got a lot of confidence. Then I took discharge from Air Force, and then I joined one of the multinational company and Noratan company of Government of India, Bharat Petroleum, in their management team. And I got opportunity to work in sales, operations, and all these places. But this scout training helped others. Because scout, you know, our founder of scout, Baden-Powell,
he was a brigadier in British Army, and he was given a position of Lord, you know, like a decoration given by the British government to him, Lord Baden-Powell. So he used to say, a scout is active by doing good rather than remain passive by being good. So if you are good for yourself, then you are good for nothing. You're good for others. So that thing which I learned at the age of 7 is still helping me to do whatever possible within my range. When I was in Bharat Petroleum, Bharat Petroleum is also, you know, a kind of company which give a lot of importance to this social activities. And when they realize that Rajesh Shukla is our officer, but he is interested in this kind of activities also, so they supported me by sponsoring or by giving me additional money and all. So we did a lot of activities, and because my background itself is from, you know, a humble family where I know the difficulties of not having much money with you. So I realized the problems of such people, and then I used to work for them, whatever possible within my range. मुझे ऐसा लगता था कि अगर मेरे थोड़ा सा करने से किसी का कुछ फायदा हो जाता तो मेरा क्या बिगड़ता है. और क्या होता था कि जैसे बहुत सारे एनजीओस थे जो ब्लाइंड के लिए, स्ट्रीट चिल्ड्रन के लिए, ऐसी जो बेसहारा महिलाओं के लिए काम करते थे, तो उनको एक ऐसे आदमी की जरूरत पड़ती थी जो इन लोगों को मोटिवेट कर सके. अब इन लोगों को मोटिवेट करने के लिए लोग इंग्लिश में बात करते थे, बड़ी हाई फाई बातें करते थे, तो वो उन लोगों को समझ में नहीं आती थी, तो उतना इफेक्ट नहीं होता था. लेकिन जब उन्हें पता लगा कि मैं हिंदी में बात करता हूँ और मैं उनकी लैंग्वेज में बात करता हूँ जो उनको समझ में आता है, क्योंकि मैंने जिंदगी में एक बात और सीखी कि अगर आप किसी को रिस्पेक्ट देते हो तो आपको अपने आप रिस्पेक्ट मिलती. एंड अगर आप इवन एक ऑर्डिनरी जानवर को भी थोड़ा सा हाथ फेर दो, उसको प्यार कर लो, तो वो बहुत खुश हो जाता है, क्योंकि एवरी ह्यूमन बीइंग, एवरी लाइव बीइंग इज यू नो कार्विंग फॉर सम काइंड ऑफ अफेक्शन फ्रॉम अदर्स. मैं लोगों का हाथ पकड़ता था, उनकी पीठ पे थप्पी मार देता था, कई बार उनको गले लगा लेता था, वो इतने खुश होते थे. और इसमें कोई झूठी बात नहीं होती, क्योंकि मुझे अच्छा लगता और वो मेरे बारे में लोगों के अंदर पूरी जगह बात चल गई कि यार राजेश शुक्ला तो बहुत अच्छी दोस्ती करता है और कहानियां सुनाता है और बहुत उसके उसमें मजा आता है. तो मुझे सारे एनजीओ एज ए रिसोर्स पर्सन बुलाने लगे और मैं उनके लोगों के लिए, इवन एक एनजीओ है बॉम्बे का बड़ा मशहूर है, प्रोजेक्ट मेन स्ट्रीम, ये स्ट्रीट चिल्ड्रन और जो जेल के बच्चे होते हैं ना, जो जुवेनाइल डिलीजेंट यानी जो 16 साल से कम बच्चों को क्राइम करते हैं, तो उनको जेल में नहीं भेजते, उनको अलग उसमें रखते हैं. तो वहाँ वो मुझे इन जेलों में भी उसने भेजा कि इन बच्चों को किसी वजह से इन्होंने क्राइम किया और आज वो जेल में, तो इनको आप कुछ अच्छी बातें सिखाओ. वहाँ भी बच्चे मेरे साथ खुश रहते थे और वो बोलते थे कि राजेश भाई को हमारे प्रोग्राम में बुलाओ, उनसे हम उनके साथ हमें मजा आता है, क्योंकि मैं उनको एज ए टीचर नहीं बात करता था, एज ए सीनियर फ्रेंड बात करता था. फिर कुछ ऐसी लड़कियां होती थी जो बम्बई का एक क्रेज था, अरे भाई बम्बई में फिल्म इंडस्ट्री है, इसको देखना है, उसको देखना है, राजेश खन्ना, अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र वगैरह, तो घर से भाग आती थी. फिर उनका बड़ी हालत खराब होती थी उनकी यहाँ पे, तो एक एनजीओ उनके लिए काम करता था, तो वो लड़कियों के आश्रम में जाना किसी के लिए अलाउड भी नहीं होता था, तो वहाँ भी मुझे वो स्पेशल परमिशन देते थे. उन लड़कियों के लिए भी मैंने प्रोग्राम किया डेस्टिट्यूट वुमेन. तो ये सब करके मुझे ऐसा लगा कि जिंदगी का जो मीनिंग है वो बड़ा अच्छा, एक पुराने जमाने का गाना है, अपने लिए जिए तो क्या जिए ए दिल तुझे जमाने के लिए. तो मुझे एक मौका मिला, ईश्वर ने शक्ति दी कि भाई तू अपने लिए मत जी, मैं अपने लिए तो जी रहा हूँ, मेरे पास बढ़िया सब कुछ है, अभी मेरे पास घर है, बढ़िया कार भी है और मेरी काफ़ी इज्जत है सोसाइटी में, मैं कॉलेज के अंदर पढ़ाता भी हूँ, लेकिन ये चीज मैं कभी नहीं भूल सकता, इसलिए मैं इन सब चीजों को अभी भी कर रहा हूँ. यस, इतनी इम्पोर्टेंट चीज है, आपने अपनी इतनी अच्छी स्टोरी शेयर की, मेरे को तो बहुत ही इंस्पिरेशन मिला, हमारे दर्शकों को भी बहुत इंस्पिरेशन मिला होगा आपकी कहानी से.
बहुत ही इम्पोर्टेंट कहानी थी, आप किताबें पढ़ते थे बचपन से, आप किताबें पढ़ना चाहते थे, यही इतनी बड़ी आदत होती है। आधे लोग इतने बड़े जिंदगी में बनते हैं क्योंकि वो किताब किताब पढ़ पढ़ के सीख सीख के बनते हैं। फिर आपने लोगों की मदद की, और ये तो भगवान भगवान ही जाने आपने कितना अच्छा काम किया, इतना अच्छा काम किया कि भगवान आपको आपकी जिंदगी में आपको आपको और मौका दिया भगवान ने, जिससे कि आप और लोगों की सेवा कर सकें। तो मेरे को तो बहुत मजा आया आपकी कहानी सुन के, और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी। तो अब आप बताइए, आपको क्या लगा कि आपने इतना समय इन एक्टिविटीज के लिए क्यों दिया? आपको क्यों लगता है कि हर इंसान को कहते हैं ऐसी एक्टिविटी के साथ एसोसिएट करना चाहिए और हर मतलब सोसाइटी को हर समय देना चाहिए? आपको क्यों लगता है ऐसा हर इंसान को करना चाहिए? करना चाहिए ऐसा नहीं है। एक्चुअली क्या है कि जब हम इस दुनिया में आए हैं, किसी ने बोला था कि भाई जब हम पैदा हुए थे तो हम अकेले ऐसे थे जो रो रहे थे, लेकिन हमारे आसपास के हमारे पेरेंट्स, हमारे रिश्तेदार, दोस्त सब खुश थे कि अरे भैया हमारे घर में बच्चा आया, लक्ष्मी आई या राम आया है, मिठाई बट रही, कह रहे आपको कंग्रेचुलेशन, लेकिन आप तो रो रहे हो क्योंकि आप छोटे बच्चे, आपको क्या मान। तो अब हम इस जिंदगी को ऐसी तरीके से जीने की कोशिश करें कि जब इस दुनिया से हम जाएं तो लोगों को रोना चाहिए कि अरे यार हमारे बीच से एक अच्छा इंसान चला गया, कितना अच्छा आदमी था, क्यों गया, इसको नहीं जाना था अभी, तो वो रोएं। लेकिन आपके चेहरे पे हंसी होनी चाहिए कि भैया मैंने अपनी जिंदगी को इतने अच्छे तरीके से जिया कि मैं खुश हूं, तो आप खुश हैं लेकिन दुनिया रो रही है। तो ये और बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर आप 10 घंटे अपने जॉब के लिए करते हो तो अगर आपने रोज करने की जरूरत नहीं, अगर महीने में एक बार भी आपने कुछ किया और वो भी ये सोच के कि यार ये मैं, और मैं सच बता रहा हूँ कि यार ये जो चीजें होती ना, इसमें आपको दूसरों के लिए नहीं कर रहे हैं हम अपनी खुशी के लिए, क्योंकि आदित्य आप बहुत छोटे हो, अभी शायद आप नहीं समझे इस बात को, हर आदमी एक खुशी चाहता है और वो खुशी ऐसी चाहता है कि वो पैसों से नहीं खरीद सकता, वो अपनी पोजिशन के उससे नहीं खरीद सकता, अपनी पावर की वजह से नहीं ला सकता, वो इसलिए ला सकता है कि उसने किसी को कुछ दिया है, और आदमी के चेहरे पे जब एक वो खुशी आती है ना, तब आपको लगता है आपकी जिंदगी सफल हो गई। यस, आपने कितना अच्छा मतलब कितना अच्छा वैल्यू मतलब शेयर किया, और हमारे दर्शकों को भी बहुत अच्छा लगा होगा कि जब हम इस दुनिया से जाएं, दुनिया रो रही होगी लेकिन हम खुश होंगे कि हमने अच्छा किया अपनी जिंदगी में। ये कितनी इम्पोर्टेंट चीज है, हर इंसान को अपनी जिंदगी में कुछ समय डिवोट करना चाहिए दूसरे लोगों के लिए। इसलिए मेरे दोस्तों याद रखना ये चीज। अब हम लोग तीसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। अब बताइए, व्हाट आर दी ऑब्जेक्टिव्स? आपकी एक ग्रुप है, मैंने सुना है कि आपकी उस ग्रुप की ऑब्जेक्टिव्स क्या है? हर मतलब अगर कोई इंसान सपोर्ट करना चाहे, मतलब अगर इंसान के पास समय नहीं है लेकिन वो आपके मिशन के साथ आपको सपोर्ट करना चाहता है, तो वो कैसे करे? ओके, आदित्य, जब मैं ये सारी एक्टिविटीज कर रहा था तो बहुत सारे पार्टिसिपेंट जो मेरे कार्यक्रम में आते थे, कुछ फिजिकली चैलेंज थे, कुछ ऐसी लड़कियां थी जिनके घर वालों ने उनको तिरस्कार कर दिया था या उनको निकाल दिया था, या ऐसे कुछ और वॉलेंटियर्स मेरे दोस्त वगैरह, उनकी बीवियां जिनके पास बहुत टाइम था, तो उनको ये सुन के ये देख के बड़ा अच्छा लगता था। तो उन्होंने बोला राजेश जी अगर आप चाहें तो हम आपके साथ आ सकते हैं। तो मैंने बोला जरूर आइए, क्या बात है। तो काफी सारे लोग आए और एक स्टेज ऐसी आ गई कि मेरे पास में इतने सारे लोग आ गए कि मेरे को वो उर्दू का एक बड़ा अच्छा शेर याद आ गया कि हम अकेले ही चले थे जानम मंजिल की ओर, लोग आते गए और कारवा बढ़ता गया। तो कारवा इतना बढ़ गया, फिर हमको ऐसा लगा कि क्यों नहीं हम अपनी एक अच्छी टीम बनाएं जहां पे हम एक फॉर्मल तरीके से यूनाइटेड हो जाएं। तो हम लोगों ने फिर ये ज्ञानम गंगा चैरिटेबल ट्रस्ट बनाया। काम तो हम 1986 से कर रहे हैं लेकिन ये ट्रस्ट हमने रजिस्टर्ड किया 2015, क्योंकि उसके पहले हमने पूना से बंबई तक के एक वॉक किया था, ये विजुअली इम्पेयर्ड जो होते हैं जो देख नहीं सकते ऐसे बच्चों के साथ, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाना था, उनको ये बताना था कि देखो आप भी नॉर्मल लोगों के समान एक एडवेंचरस एक्टिविटी कर सकते हो। तो वॉक किया और फिर पब्लिक को दिखाया कि ये ब्लाइंड लोग ऐसा कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं करते, और इनको आप कमजोर
या इनको आप ऐसे क्यों देखते हो? हाँ, ऐसे क्यों देखते हो, उनको बराबर समझो। और फिर लोगों से ब्लाइंड के लिए आई डोनेशन का किया, नुक्कड़ नाटक करते थे, तो 7 दिन में हम चल के आए 1986 में। उसके बाद 99 में हमने मनमाड़ से बम्बई तक दौड़ लगाई रन टू विन, उसमें भी यही ऑब्जेक्टिव थे। और उसके बाद 2015 में वर्ल्ड के अंदर एक रिकॉर्ड बना दिया है कि दिल्ली से बम्बई तक हमने साइकिल चलाई ब्लाइंड के साथ। ब्लाइंड मेरी हमारी साइकिल थी टंडेम, जिसमें दो लोग बैठ सकते थे, दोनों के पास हैंडल है, दोनों को पेडल मारना है, सिंक्रोनाइज है वो साइकिल की, अकेला नहीं चला सकता। लेकिन ब्लाइंड पीछे बैठता था क्योंकि उसको ये नहीं मालूम है रास्ता किधर जा रहा है। मैं सामने बैठा हूँ, मुझे मालूम है, लेकिन मैं उसको बोल रहा हूँ कि भाई लेफ्ट में ये है, राइट में ये है, और ये सड़क है, ऐसा ऐसा उसको माहौल दिखा रहा हूँ, और वो अपनी मन की आंख से सब देख रहा है। तो ये एक कितना बढ़िया, हमने 13 दिन में ये 1700 किलोमीटर चले और काफी लोगों को हमने प्रभावित किया। आई डोनेशन के लिए उनसे फॉर्म भरवाए, फिर हमने जो बहुत सारे दिव्यांग रस्ते में थे जिन्होंने मान लिया था कि यार हम तो जिंदगी भर ऐसे ही रहेंगे, दूसरों पे डिपेंड रहेंगे, अब ऐसे ही रहो, लेकिन हमने बोला नहीं, ये जो ब्लाइंड साइकिल चला रहे हैं आप भी यहाँ आ सकते हैं, एंड हैव फेथ इन योर ओन पोटेंशियल एंड से योरसेल्फ दैट यू कैन डू एनीथिंग व्हाट एनी अदर पर्सन इज डूइंग। और जो आपने मिशन पूछा ना, हमारा मिशन ये है कि मेक एवरी पर्सन रियलाइज दैट ही इज पावरफुल एंड ही कैन डू व्हाटएवर ही वांट्स इन हिज लाइफ, ओनली थिंग ही हैज टू टेक ए काइंड ऑफ स्ट्रांग डिसीजन, ए डिजायर एंड डिटर्मिनेशन एंड डिवोशन टुवर्ड्स हिज गोल, देन यू कैन डू एनीथिंग, नथिंग इज इम्पॉसिबल। और उनको हमने ये बोला कि आप अपने आप से बोलो कि देयर इज नथिंग इम्पॉसिबल फॉर यू, आई एम को आप शॉर्ट मारो और आप भी पॉसिबल हो जाते हो, और जिंदगी जियो तो अपने शान से जियो और डिग्निटी से जियो। तो ये हमारा एक मिशन था, और ज्ञानम गंगा का जो विजन है वो ये है कि हर इंसान के अंदर एक ऐसी भावना हम पैदा कर दें कि हम इस दुनिया में अपने लिए नहीं आए हैं, हम सबके लिए, क्योंकि हम तभी अच्छे से जी सकते हैं जब हमारे अंदर अच्छा एक दोस्ती हो, एक संबंध हो, भले ही हम किसी से कुछ ले नहीं, लेकिन एटलीस्ट हम एक दूसरे के प्रति अच्छी भावनाएं रखें। Everybody should feel that everyone is important. And if I can help you to make other people feel important, what I am losing? Because ultimately, जब मैं किसी और को important बताता हूँ, तो मैं खुद अपने वो मुझे importance देता ही है। तो ये हमारा vision है। और अभी हम लोग हर छोटे-छोटे गांव में जाते हैं, once in 3 months. 3 महीने में एक एक्टिविटी, ये अभी तो कोविड है इसलिए हम नहीं कर पा रहे हैं, बट अदरवाइज हम आगरा, इंदौर में भी आए थे हम लोग ग्वालियर में भी करके आए, हम लोग दिल्ली में भी गए, और हमने आगरा जैसी जगहों पर काम किया। और पता है कौन मेरे साथ आता? वही विजुअली इम्पेयर्ड जो किसी जमाने में मेरे साथ मेरे वर्कशॉप में पार्टिसिपेंट थे, उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ गया है कि वो अभी ट्रेनर बन गए और वो मेरे साथ आते हैं और मैं आराम करता हूँ, वो सारी ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करते हैं। और हम जब देखते हैं कि वो जो गांव के बच्चे जिन्होंने कभी सोचा नहीं था कि यार मैं भी ऐसा कर सकता हूँ, मैं पेड़ पे चढ़ सकता हूँ, मैं रस्सी पे लटक सकता हूँ, क्योंकि स्टोरीज और ऐसे नैरेटिव हमने बनाए उस पूरे प्रोग्राम के अंदर, एक काइंड ऑफ ट्रेजर हंट, एक क्लू मिलता है, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर रस्ते में क्या डिफिकल्टीज आते हैं, फिर हम उनको हेल्प करते हैं कि यार इसको ऐसे कर लो, वैसे कर लो, फिर एंड में वो फाइनली उसको वो ट्रेजर हंट का एंड मिल जाता है, तो बहुत खुश होता है कि यार मैंने किया। और हम फिर बोलते, देखा हमने तो कुछ नहीं किया, हम तो तुम्हारे साथ चल रहे थे, लेकिन तुमने खुद अपने आप ही चीज को पाया। तो हमारे जो वर्कशॉप सेमिनार्स होते हैं उनका बेस ये लर्न बाय योरसेल्फ एंड लर्न। सो बेसिकली व्हाट यू डिड वाज यू गिव देम मोटिवेशन दैट यू कैन डू समथिंग इन योर लाइफ, you can do something, yes, very good, and you can fend for yourself, you are not incapable of doing many things, and if you just have the right mind, the devotion, the burning desire, everything, then you will be able to achieve anything in your life. So this is a very important thing, not only for those people but for many people, they just give up, so they should also not be like this. So let's go to the next question. The next question is that
how can you make the difference in society and how can you assist others to join your mission at large? See, I realize that each and every person, he has some kind of feeling in himself that I should be able to make a difference in the society. Everyone. Yes. And they also want to do something for others, but they don't know how to do it and why, what they can do and how they can do it. So I feel like being a resource person of many of the NGOs, even I was a freelance consultant to Times of India. Times of India, one of the best newspaper in India. Unka ek bahut badhiya initiative hai ki wo schools mein bhi bachchon ko leadership sikhate. To wahan bhi maine उन्होंने मुझे रखा कि भाई आप हमारे फ्रीलांस कंसल्टेंट बन जाए. आई वाज नॉट देयर एम्प्लॉय बट दे यूज्ड टू इनवाइट मी और मुझे बड़ा अच्छा लगता था. मैं इलाइट स्कूल जैसे डीपीएस रेयान पब्लिक स्कूल उदार इंटरनेशनल स्कूल ये सारे स्कूल्स के उन बच्चों को मैंने जब ये बातें बताई तो टीचर्स को भी फिर मुझे लगा यार टीचर्स लोग भी दे आर नॉट यू नो एंजॉयिंग देयर जॉब एज ए टीचर दे आर डूइंग एज ए एम्प्लॉय. आई सेड नो you are the role model because your students are learning from you because we are all role model kind of person, a teacher as a mentor. So then I have conducted some workshop for the teachers as a role model. And that program, especially that APJ school, I have a lot of many letters from the schools. They have given me, you know, they acknowledge ki, yes, you have inspired our teachers also. And so many Lions Club, Rotary Club, their families, they conducted program and I was there. So this way, and everybody, I make them realize we are here to help others, not here to just enjoy. And our enjoyment becomes double when we share our enjoyment or our joy with others. So this people, you know, this is the way I made some impact, and they realize this thing and they are all doing in their own sphere whatever possible because everyone understood this yes agar mujhe khush hona hai to mujhe dusron ko khush karna aur yahi zindagi ki sabse badi raaz hai. Yes teachers aur mentors aur gurus inka बच्चों की जिंदगी में हर इंसान की जिंदगी में बहुत इफेक्ट होता है. जो आपका टीचर अगर अच्छे से पढ़ाएगा तो फिर बच्चा तो अच्छा बनना ही है, लेकिन अगर टीचर थोड़ा सा लैक्स हो जाएगा, टीचर इफ टीचर डज नॉट गिव मच टाइम टू द चिल्ड्रेन, देन चिल्ड्रेन विल ऑल्सो बिकम लैक्स एंड दे विल नॉट पे अटेंशन टू देयर वर्क एंड दे विल बिकम लेजी. So we do not want yes. want that to happen in children. So that's why teachers should be motivated. And that was a very good idea. And well, let's move on to the next question. So now describe the methodology of your motivation workshop. Okay, Aditya, I said that you should become a role model. Role model means people should follow your action, not your what you are talking. They should follow your walk. So yes. The program which I have conceived in my mind and I developed were based on the scouting and Air Force activities, because in Air Force wahan zindagi aur maut ka sawal hota hai. Wahan aisa nahi hota hai fail ho gaya to koi baat nahi, next time wahan to aap border pe khade hain, agar aapne theek se kaam nahi kiya to aap niche gir jaoge, dobara chance nahi. तो वो सारी लर्निंग को मिला के मैंने जो प्रोग्राम बनाए, कीप द होप अलाइव, लुक बियॉन्ड द ऑर्डिनरी, स्वानुसंधान, नो दाई सेल्फ, इस तरीके के कुछ स्पेशल प्रोग्राम बनाए जिसके अंदर लोगों के अंदर अपने आप ये भावना होती थी और उनको रियलाइज होता था एक्टिविटीज करते समय. जैसे मैं उनसे एक थेमेटिक परसेप्शन टेस्ट करके एक स्मॉल टेस्ट है, उसमें हम उनको कुछ वर्ड्स बोलते थे, फिर उसके ऊपर सेंटेंस बनाते थे, या मैं उनको कोई पिक्चर दिखाता था कि इस पर स्टोरी बनाओ, और कुछ रिएक्शन उनके देता था कि ऐसा हो रहा है, आप क्या करेंगे ऐसे सिचुएशन. तो इन सारी चीज़ों से पता चल जाता था कि मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, मैं पॉजिटिव सोच रहा हूँ, मैं नेगेटिव सोच रहा हूँ. और ये सारी बातों के बाद फिर हम उनको, अच्छा ये तो हो गया मेंटली, लेकिन अभी फिजिकली क्या है, तो हम उनको फिर बोलते थे अच्छा यहाँ जाना है, बीच में खाई है, यहाँ पे आग लग रही है, अभी कैसे जाएंगे, फिर वो जाते थे, फिर यहाँ पेड़ है, बीच में खाई है. तो इस तरीके की एक्टिविटीज
फिजिकल हो गया, मेंटल हो गया, तब फिर उस आदमी को मैं बोलता था कि देखो आपने इस तरीके से मेंटली किया, इस तरीके से तो आपका दोनों चीजों के अंदर एक सिंक्रोनिज्म या एक कॉम्बिनेशन है कि नहीं, आप क्या करते हो और क्या सोचते हो ये दोनों अलग है। लेकिन कई बार अगर आप इन दोनों को मिलाएंगे, आप कैसे पॉजिटिव सोच सकते हैं, आप कैसे कंस्ट्रक्टिव सोच सकते हैं, तो ये सारी बातें जब एट द एंड ऑफ द डे मैं उसको बोलता था, देन यू टू रियलाइज यस मैं यहाँ गलत था, मुझे इसको ऐसे करना चाहिए था, मुझे ये, क्योंकि हम जो सोचते हैं हम वैसे ही करते हैं। एक हमारी उपनिषद में एक बहुत अच्छी बात है, वो ये बोलती है कि सो ए थॉट रीप एन एक्शन, सो एन एक्शन रीप ए हैबिट, सो ए हैबिट रीप ए डेस्टिनी। मींस अगर आप जो सोचते हैं आप ऐसा करते हैं, जैसा आप करते हैं वो आपकी आदत हो जाती है, और जो आपकी आदत हो जाती है वो आपका चरित्र बन जाता है, और जो आपका चरित्र बन जाता है वो आपका भविष्य बनता है। तो हम अपने विचारों को इतना अच्छा बनाएं कि हमारे काम अच्छे हों, हमारे काम अच्छे होंगे तो हमारा चरित्र अच्छा होगा हमारे, तो ये बहुत अच्छी बातें हैं। तो ये मुझे लगा कि हर इंसान के अंदर अच्छा सीखने की एक आदत है, बस उसको एक अच्छा रास्ता मिल जाए, और हम सब एक रोल मॉडल। अब जब मैं एयरफोर्स में था, एक चीज मैंने और बहुत अच्छे सीखी वहां पर कि अफ्रीका के अंदर झुलू जाति है वो एक ट्राइबल्स है, मतलब दे आर यू नो अफ्रीकन ट्राइबल्स। तो उसमें जैसे ही लड़का 16 साल का होता था उसको वो पूरी बॉडी के ऊपर एक बिस्मुथ करके केमिकल्स होता है जो पेड़ों से बनाते हैं, वो व्हाइट कलर का, और वो 6 महीने तक निकलता नहीं, और आपके हाथ में एक छोटा सा भाला दे देते थे उस 16 साल के लड़के को, बोलते थे अभी जंगल में चला जा, 3 महीने तक हमें नजर नहीं आना, अगर तू नजर आ गया तो हम तुझे मार डालेंगे। और वो जंगल में अपने लोगों से छुप रहा है, दुश्मनों से छुप रहा है, और जंगल के जंगली जानवरों से भी छुप रहा है, तब ही उसको समझ में आता है कि जिंदगी कितनी इंपॉर्टेंट। क्योंकि जब मर रहा है तो हर तरीके की कोशिश करता है, तो उसमें ताकत आती है, उसका दिमाग चलता है, और 3 महीने के बाद वो बॉयस एक मैन बन जाता है, और इतना स्ट्रांग होकर वो निकलता है, और उसका गांव के अंदर फिर एक हीरोइक वेलकम होता है। ये चीजें ऐसी हैं कि यंग जो बच्चे, खास करके आपकी उम्र के जो छोटे बच्चे, मैं उनको यही बोलना चाहता हूँ कि भाई लाइफ इज नॉट ए केक, आपको जो मिला आपके पेरेंट्स ने दिया उसमें मजा नहीं, अपनी लाइफ खुद बनाओ, और इतने अपने आप को स्ट्रांग बनाओ कि दुनिया आपके सामने माइल्ड रहे। अगर आप माइल्ड रहे तो दुनिया स्ट्रांग होगी, इसलिए अपने आप को स्ट्रांग बनाओ फिजिकली एंड मेंटली। और यही हमारे टीचर्स या हमारे जो मेंटर्स या जो हमारे गवर्नमेंट एजेंसीज के जो हायर लोग हैं उनको भी मैं बोलता हूँ कि रोल मॉडल बनो, और एक अपने आप में जज्बा लेके आओ कि यू कैन मेक द चेंज इन द सोसाइटी। अब बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, आप हमें आपके फ्यूचर प्लान, जो आप अगर फ्यूचर में जाके करोगे उसके बारे में थोड़ा सा बताइए। आपने अभी तक आपने अपनी पास्ट से इतनी सारी इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर की है, अब थोड़ा सा अपने फ्यूचर के बारे में बताइए कि आप क्या करने वाले हैं। ओके, अभी एकदम लेटेस्ट फ्यूचर जो आ रहा है मेरे लिए 15th October, 15th October is celebrated all over the globe, पूरे वर्ल्ड में मनाते हैं व्हाइट केन। व्हाइट केन आपने देखा होगा किसी ब्लाइंड को सड़क पे चलते हुए, उसके पास में केन होती है, व्हाइट कलर की होती है, और टिप होता है उसका छोटा सा रेड कलर का। तो व्हाइट केन इज अ सिंबल ऑफ हिज इंडिपेंडेंस। विद द हेल्प ऑफ दिस व्हाइट केन ही कैन डू एनीथिंग, ही डोंट नीड एनी हेल्प फ्रॉम एनीबडी। तो वर्ल्ड ने पूरा मनाया कि हाँ भाई, तो हम लोग अभी ज्ञानम गंगा, इस बार कोविड के वजह से हम यूजली हमें सड़क पे करते हैं, लोगों को समझाते हैं ब्लाइंड को कैसे हेल्प कर रहे हैं, जब सड़क पार करना तो कैसे उसका हाथ पकड़े, कैसे उसको ऊपर, क्योंकि बहुत से लोग उसको ऐसे धक्का दिया ऐसे पकड़ा, नहीं आप उसको अपना नाम बताइए, फिर उसको पूछिए कि भाई मैं राजेश हूँ, क्या आपको मदद चाहिए, क्या मैं आपको रोड क्रॉस करवा दूँ, फिर आप उसका कंधे पे थोड़ा सा हल्के से टैप कीजिए कि हाँ मैं राजेश हूँ, फिर अगर बोलते हैं हाँ मुझे सड़क क्रॉस करनी है तो उसको आप अपना जो कोई सा भी हाथ अपना राइट हैंड सपोज ऐसे राइट हैंड की नी जो आपकी उसको पकड़ा दीजिए, फिर अपने आप वो आपके पीछे आएगा, और आपको जब उसको वो अपनी जगह पे पहुंचा दिया तो फिर उसको बोलिए देखिए अब मैं आपको यहाँ छोड़ के जा रहा हूँ, आपके राइट हैंड साइड पे ये है, आपके लेफ्ट हैंड साइड पे ये है,
आप समझ जाता है फिर। तो इस तरीके की बातें हम डेमोन्स्ट्रेशन देते हैं कि जो ड्राइवर्स होते हैं स्कूटर के कार के, वो लोग क्या करते हैं कि वो जो झेब्रा क्रॉसिंग पे अपनी कार खड़ी कर देते हैं क्योंकि वहां रेड लाइट है, वो जा नहीं सकते, तो वो क्या करते हैं बहुत आगे आने के लिए झेब्रा क्रॉसिंग, जबकि झेब्रा क्रॉसिंग इज मेंट फॉर सीनियर सिटीजन एंड ऑल पेडेस्ट्रियन, स्पेशली सीनियर सिटीजन और जो ब्लाइंड लोगों के लिए, लेकिन वहां गाड़ी खड़ी हो बेचारा जाए कैसे। तो हम उनको समझाते हैं कि आप झेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर प्लीज गाड़ी मत खड़ी कीजिए, और सेंसिटिविटी और डेवलप करने के लिए कुछ लोगों को रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपनी आंखों पे पट्टी बांधो और सड़क क्रॉस करो, तब आपको समझ में आएगा कि एक ब्लाइंड को कैसा फील होता है। हॉर्न ना बजाएं। तो ये सारी बातें हम हर 15 अक्टूबर को सड़क पे करते हैं। फिर कुछ ब्लाइंड जिन्होंने अपनी जिंदगी में बहुत कुछ अचीव किया है, हम उनको पब्लिक के सामने सर्टिफिकेट देते हैं, शाल उड़ाते हैं, नारियल देते हैं, कुछ कैश अवार्ड देते हैं कि भाई हम आपकी तारीफ करते हैं, ताकि दूसरे लोग भी मोटिवेट हो जाते हैं। इस बार ये हम नहीं कर सकते हैं सड़क पे, तो इस बार हम क्या कर रहे हैं कि ऑनलाइन हम कुछ इवेंट्स कर रहे हैं, कुछ कॉम्पिटिशन्स कर रहे हैं। हमने ऑलरेडी एक महीने पहले से सारे लोगों को बता दिया है कि भाई डिबेट स्पीच कॉम्पिटिशन है, स्लोगन कॉम्पिटिशन है, एक ड्रामा कॉम्पिटिशन है, और तीन ऐसे फिजिकली चैलेंज एंड मेंटली चैलेंज लोगों को हम अवार्ड देंगे जिन्होंने अपनी जिंदगी में कुछ स्पेशल हासिल किया, आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट अवार्ड्स, 5,000 रुपीज कैश दे रहे हैं, सर्टिफिकेट दे रहे हैं। ये सारा होगा ऑनलाइन, जैसे आप और हम अभी ऑनलाइन बात कर, फिर डिबेट होगा, ये सारी चीजें होंगी। सच अ वेरी गुड प्लान आदित्य, ये अभी 15 अक्टूबर का, लेकिन इसके बाद क्या क्या 2022 में हम लोग श्रीलंका से बंबई तक नाव चला के सेल टू बी कैनो टू बी, ये पूरे वर्ल्ड में आज नहीं हुआ है ये तो, और मेरे को आप खुद बोलोगे कि मुझे भी इसमें ले लो। अब मैं भी आ जाऊंगा आपके साथ इस प्लान में, तो बहुत इंटरेस्टिंग प्लान है आपका। अब चलो नेक्स्ट चीज ये है कि आप हमें लास्टली बताइए, टेल अस अ स्टोरी, प्लीज टेल अस अ स्टोरी दैट टच्ड योर हार्ट एंड दैट कैन लाइक इंस्पायर मिलियंस टू जॉइन इन योर लीडरशिप। कोई लास्ट इम्पोर्टेंट स्टोरी जिसने आपके दिल को छू लिया, जल्दी से बताइए। ओके, स्टोरी तो मेरी लाइफ में नहीं घटी, लेकिन मेरी माताजी ने मुझे बचपन में ऐसी एक स्टोरी सुनाई थी कि कुछ मूर्तिकार जो होते हैं ना, स्कल्पचर्स जो अच्छी मूर्ति बनाते हैं, वो किसी शहर में आके बना के मूर्ति, जैसे गणेश पूजा में या दुर्गा पूजा के समय मूर्ति बनाते, और वो 4-5 महीने में खूब पैसा कमाते थे मूर्ति से, वापस घर चले जाते थे। तो एक बहुत अच्छा मूर्तिकार था, जब उसने मूर्ति बना के घर वापस जा रहा था, काफी दूर था उसका घर से, अराउंड 200 किलोमीटर पैदल जा रहा था, तो उसको रास्ते में लगा कि अभी कुछ खाना वाना था उसके पास, मैं खा लेता हूँ, थोड़ी छाया है, धूप ज्यादा है, तो छाया में बैठता हूँ, छोटी सी एक नदी भी थी, बैठ गया वहां पर, वो खाना खाया और उसके बाद सोचा कि यार 10 मिनट में आराम कर लूँ, इतनी धूप में कैसे जाऊंगा, तो आराम करने लगा। लेकिन जो एक्टिव आदमी होता है, जो मेहनती लोग होते हैं ना, वो आराम नहीं कर पाते। तो उन्होंने क्या किया कि वहां पे एक पत्थर पड़ा था, उस पत्थर को उठाया, उसको सोचा इसकी एक मूर्ति बनाता हूँ। तो पत्थर को उठा के उसने अपनी हथौड़ी और एक छेनी, जिससे वो मूर्ति बनाते हैं, उसे छेनी लगाई और टक से मारा। तीसरी बार मारा तो आवाज आई पत्थर के वहां से, ओह, फिर मारा उसने, फिर और जोर से आवाज आई, तो उसको समझ में आया कि पत्थर को चोट लग रही। बोला भाई तुझे चोट लग रही क्या? तो पत्थर बोलता है उसको, अरे भैया इतनी जोर से हथौड़ा मारेगा, छेनी मारेगा, तो क्या चोट नहीं लगेगी? बहुत चोट लग रही। बोला देख भाई, ये चोट लग रही है, लेकिन तू इसके कारण मैं तेरे को एक अच्छी मूर्ति बना दूंगा। तो नहीं भैया, मुझे मूर्ति नहीं बनना, मुझे इतनी चोट सहन नहीं करना है, मैं जैसा हूँ वैसा ही ठीक हूँ, मुझे छोड़ दे। उसने बोला ठीक है यार, नहीं करता। उसने उस पत्थर को रख दिया, लेकिन फिर उसको लगा यार नहीं, अभी टाइम है मेरे पास, अभी बहुत दूर पे जाऊंगा नहीं। तो उसने एक दूसरे पत्थर को उठा, उसको भी फिर मारा, 2-3 बार मारा, आवाज आई। फिर उसने बोला क्या तुझे भी चोट लग रही? बोला हाँ भाई साहब, चोट तो लग रही है, लेकिन वैसे भी पत्थर हूँ, पड़ा हूँ, क्या फायदा, आप मारो यार, हो सकता है आपकी मार खा के अगर मैं एक मूर्ति के रूप में बदल जाता हूँ, तो देयर इज नथिंग रॉन्ग इन दैट, आप बनाइए। तो 10-15 बार जब उसने मारा ना, तो उसके पास पत्थर को आदत हो गई उसकी चोट सहन करने की। मार मार के 2 घंटे में उसने शानदार मूर्ति बनाई और उस मूर्ति को रखा और अपने रास्ते चला गया। अब बात यहाँ खत्म नहीं हुई। अगले साल
फिर वही कारीगर आया, उसने फिर गांव में, गांव से शहर आया, मूर्तियां उर्तियां बनाई। जब जा रहा था तो उसने देखा कि यार पिछली बार जब आया था तो यहाँ तो पहाड़, छोटी सी पहाड़ी थी, पेड़ थे और नदी थी, नदी भी है, पेड़ भी है, लेकिन यहाँ पे भीड़ हो गई है, यहाँ पे फूलों की दुकान और कुछ पूजा का सामान और बहुत सारे लोग एक मंदिर की तरफ जा रहे हैं, पहाड़ी पे मंदिर बन गया है, कि क्या कुछ अंतर आ गया। तो उसने सोचा क्या देखूं, मैं भी तो मंदिर की तरफ हो भी गया। तो मंदिर की जब सीढ़ी चढ़ रहा था तो जब आखिरी सीढ़ी चढ़ा तो उस पत्थर में से आवाज हुई आ, बुलेरी आवाज मैंने सुनी। उसने दूसरा पांव रखा, फिर आवाज हुई आ, तो उसको समझ में आया कि अरे आवाज मैंने कहीं सुनी है। तो पत्थर, उस जो सीढ़ी का पत्थर था, बोलता रहे भाई साहब कुछ साल पहले जब आप यहाँ से निकले थे तो आपने मेरे को मूर्ति बनाने के लिए पत्थर मारा था और मुझे चोट लग रही थी, मैं दर्द सहन नहीं कर पाया, मैंने बोला मुझे छोड़ दो, तो मैं छूट गया था और जिस पत्थर के आपने मूर्ति बना दी, जिसने आपकी चोटें खाई थी, वो मूर्ति बन गई, वही उस मंदिर में जिसके दर्शन करने जा रहे, और मैं उस सहन नहीं कर सका उस चोट को, तो मैं सीढ़ी का पत्थर बन गया और जिसने सहन कर ली वो मूर्ति बन गई। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये एक सबक मिलता, सारी दुनिया के लिए सबक है, कि जितनी चोट हमें पड़ती है वो हमारे अच्छे के लिए, हमें चोट खा के ही हम अच्छे निखर सकते हैं, लेकिन अगर हम चोट से डर के चुप हो गए तो हम जहां पड़े वहीं सड़े, लेकिन हमने चोट को सहन किया, हम निखरेंगे, हम अच्छे बनेंगे, वी बिकम वेरी पॉलिश्ड, और जिंदगी में हम अच्छे बन पाएंगे। तो सारे यंग लोगों के लिए, सारे दुनिया के लिए, मैं एक छोटा आदमी हूँ लेकिन ये मैसेज देना चाहता हूँ कि चोट खाओ और अच्छा बनो। यस यस, हार्डशिप से हम सबको शेप करती है और हमारी जिंदगी को बनाती है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी थी। अब मेरा लास्ट क्वेश्चन, एक किताब बताइए और एक इंसान बताइए जिसने आपको अपनी आपकी जिंदगी में सबसे ज्यादा इंस्पायर किया है। मैंने सुना है कि आप किताबें बहुत पढ़ते थे, आपने ही बोला था, तो बताइए आपकी फेवरेट बुक और आपका फेवरेट इंसान जिसने आपको इंस्पायर किया। ओके, मेरी सबसे फेवरेट बुक जो है, मुझे सबसे अच्छी लगती है, एक पॉल कालेहो करके आता से, द अल्केमिस्ट, बहुत शानदार किताब, अल्केमिस्ट, अल्केमिस्ट, यू नो हिंदी में उसको बोलते हैं केमिया, केमियागिर, जो उसके लिक्विड होता है, जो अगर पत्थर, सॉरी, किसी लोहे की चीज पे डालेगा तो सोना बन जाएगा। और बताइए, शानदार किताब है, उसको जरूर सब पढ़। और मेरा फेवरेट आदमी कोई है तो डॉक्टर अब्दुल कलाम, जिन्होंने हमारे, जो हमारे राष्ट्रपति एक जमाने में रहे, तो इतना शानदार आदमी, इतना हाईली क्वालिफाइड, इतना विनम्र व्यक्ति मैंने अपनी जिंदगी में न सुना न देखा, तो मेरे वो फेवरेट है, वो मेरे हीरो हैं, और एक किताब मेरी फेवरेट किताब है, और उस किताब को मेरे पास है, अभी थोड़ी दूर रखी, नहीं तो मैं आपको दिखाता, और मुझे बहुत अच्छी लगती है। चलो, थैंक यू, आपने अपने लिए, आपने हमारे लिए और मेरे दर्शकों के लिए इतना समय दिया, इतनी सारी विजडम शेयर की, इतना सारा इम्पोर्टेंट स्टोरी शेयर की, मेरे को तो बहुत इंस्पिरेशन मिली, हमारे दर्शकों को भी मिली होगी। तो अब मैं दर्शकों आपसे क्विक क्वेश्चन पूछता हूँ कि अब आप हमारे नेक्स्ट इंटरव्यू में किसके साथ इंटरव्यू लेना चाहेंगे, मतलब मैं किसके साथ इंटरव्यू लूँ, कमेंट्स में लिखना। चलो, अगले एपिसोड में मिलते हैं, बाय बाय। स्काउट सैल्यूट टू आदित्य, वेरी गुड, कीप इट अप, बाय।